अरे भाई भाई भाई, इतने सारे गाड़ियों में से तो मैं पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सी गाड़ी खाई को पार कर पाएगी। लेकिन चलो फिर भी देखते हैं। दोस्त, मुझे तो लगता है यही वाली गाड़ी खाई को पार कर जाएगी, लेकिन उसे देखने से पहले। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार एग्जाम में जो भी पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में सरस्वती माम लिख दो। अरे दोस्त, ये वाली दोनों गाड़ी सच में खाई को पार कर गई।